हेलो दोस्तों, बहुत से लोगों को सर्दियों में कफ का सामना करना पड़ता है। खांसी आती है और कफ जमने के कारण सांस लेने में भी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो इसको दूर करने के लिए एक घरेलू उपाय के बारे में बताएंगे। आपको करना क्या है, पान के पत्तों को ले लेना है। पान के पत्तों को पानी में उबाल लीजिए। इसका जो कंटेंट होगा वो पानी में एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। तो उसी हल्के गर्म पानी को अगर आप पीते हो तो आपका जो कफ जमा होगा, आपका जो छाती में बलगम होगा, जो आपका खांसी आती है, उन सभी समस्याओं से राहत दिलाने के लिए पान के पत्ते को उबला हुआ पानी बहुत ही अच्छा असर करेगा। इसको कैसे पीना है, कैसे यूज करना है, इन सभी की जानकारी हमारे चैनल जीडीसी मेडिसिन पे मिल जाएगी। चैनल पे बने हुए प्लेलिस्ट को विजिट कीजिएगा। आप कहां से वीडियो देख रहे हैं उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। थैंक यू सो मच।